वैद्य जी करनाल की तरफ से आप सबको सुख शांति का आशीर्वाद। सदा स्वस्थ रहें, सदा सुखी रहें, यही उद्देश्य है हमारे चैनल का। घरेलू चीज़ों से आपको परिचित कराना, जो भूल चुके हैं उनको याद कराना ही हमारा मकसद है। देखिए, आज जो हमारे पास सवाल आया है, क्योंकि आप ही तो सवाल करते हैं, जो सवाल करते हैं उसी का ही मैं जवाब देता हूँ। आज का जो आपने सवाल किया है वो है खांसी सूखी काली, उसका कोई घरेलू इलाज। देखिए, मैं इसके लिए 2-3 इलाज बता रहा हूँ, जो आपको अच्छा लगे वो करना। सब इलाज एक से एक बढ़ के हैं। पहला इलाज बता रहा हूँ कि हल्दी, 3-4 हल्दी की गांठें ले लो, उसको तोड़ लो और तवे पर भून लो। तवे पर अच्छी तरह भून के उसको पीस लें और फिर 3-3 ग्राम प्रातः सायं पानी से लेने से काली खांसी सूखी ठीक होती है। देखिए, ये एक हुआ। इसके बाद जो दूसरा नुक्ता है वो भी आप नोट कर लीजिए, जिसको जो मतलब अच्छा लगे उसका प्रयोग कीजिए। काली मिर्च 5 ग्राम, पिपली 10 ग्राम, अनारदाना 20 ग्राम को पीसकर गुड़ मिलाकर चने बराबर गोलियां बना छाया में सुखाकर एक एक गोली दिन में 2 या 3 बार प्रयोग कीजिए। इससे भी सूखी काली खांसी ठीक होती है। अब बिल्कुल और आसान बता रहा हूँ आपको कि गोले का तेल 3-3 ग्राम दिन में 3 बार 1 सप्ताह लगातार पीते रहने से काली खांसी ठीक हो जाती है। धन्यवाद आज का वीडियो देखने के लिए। कल सुबह फिर मिलेंगे इसी प्रकार किसी न किसी घरेलू चीज़ के साथ। धन्यवाद।